ये भी पहाड़ों के ऊपर से पानी आ रहा है बहुत तेज़ी से, पहाड़ों के बीच में से। और ये भी पार्वती वैली में ही जाके मिलेगा, और मिल भी रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ। आप लोग अगर देख पा रहे हो तो इसका एक अलग ही व्यू है, बहुत शानदार।